गाइस जैसा कि आप लोग जानते हो अभी गर्मी का सीजन चल रहा है और गाइस गर्मी के सीजन में स्टूडियो में काम करने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। अगर गाइस स्टूडियो में कोई भी फैन ना हो तो गाइस इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए मैंने यहाँ पर अपने मोटर बॉक्स के डब्बे को ले लिया है। इसके अंदर से एक 775 डीसी मोटर को निकाल दिया हूँ। अब गाइस ये 775 डीसी मोटर को एक टेबल फैन के स्टैंड के ऊपर फिट करेंगे। उसके लिए गाइस यहाँ पर मैंने 50 mm के पाइप को ऊपर की तरफ में सेट कर दिया है। अब इसके अंदर मोटर को डाल करके यहाँ पर स्क्रू से अच्छे से टाइटली कस लेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पर मैंने प्रोपेलर ले लिया है, प्रोपेलर को शाफ्ट के आगे की साइड में लगा देंगे। अब गाइस यहाँ पर मोटर के वायर में एक्स्ट्रा वायर को कनेक्ट करके इसके अंदर से निकाल करके यहाँ पर एक डीसी सॉकेट का कनेक्शन कर देंगे। फाइनली गाइस यहाँ पर हमारा टेबल फैन बनकर रेडी हो चुका है। और गाइस यहाँ पर इसकी टेस्टिंग करने से पहले मैंने कुछ वजन रख दिया है क्योंकि गाइस ये बहुत ही स्पीड से घूमता है। देख सकते हो कितनी अच्छी ये काम कर रहा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर देना।